तो सबसे पहले आप ये सुने, अब ये सुने। तो इस प्रकार के साउंड इफेक्ट कहाँ से डाउन करें, वो भी नो कॉपीराइट। जो फनी वीडियो बनाते हैं उनके लिए ये साउंड इफेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो लोग कमेंट करते हैं जी इस टाइप के साउंड इफेक्ट कहाँ से ले, कॉपीराइट फ्री, विदाउट कॉपीराइट। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा जी इस तरह के साउंड इफेक्ट कहाँ से आप डाउन कर सकते हैं, वो भी विदाउट कॉपीराइट। चलिए बढ़ते हैं वीडियो के तरफ। तो साउंड इफेक्ट डाउन करने के लिए सबसे पहले गूगल ओपन करना, यहाँ पे सर्च करना माई इंस्टेंट, सर्च कर लेना, जो फर्स्ट वाला वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करना। यहाँ पे आपको सारे कॉमेडी साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। मैं एक दो को सुना देता हूँ आप लोगों को। ये देख सकते हैं, ये जो रेड वाला आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। और यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हैं, सर्च वर्ड पे क्लिक करके। तो मुझे कुछ सर्च नहीं करना, मैं बैक कर लेता हूँ। ये सबको डाउनलोड कैसे करना है मैं बता देता हूँ। ये जो नीचे फाइल लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है, डाउनलोड भी हो गया। इस तरह से आप सारे कॉमेडी साउंड इफेक्ट डाउनलोड यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद बैक कर लेना है। अब इसको यूज कैसे करना है मैं बता देता हूँ आपको। जिसे आप एडिट करते हो वो ओपन कर लीजिएगा, फिर वीडियो पे क्लिक करना है। जैसे कि मैं ये वीडियो पे करके दिखा देता हूँ आपको। तो यहाँ पे ऑडियो पे क्लिक करना है, म्यूजिक पे क्लिक करना है, माई म्यूजिक पे आ जाना है। यहाँ पे देख सकते हो जो आपने डाउनलोड किया था सबसे पहले यहीं पे आ गया, इस पे क्लिक करना है, ऐड पे क्लिक कर देना। देख सकते हैं, मैं आप लोगों को सुना देता हूँ। इस तरह से आप अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट ऐड कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।